तो दोस्तों कि आपके मोबाइल फोन में भी आवाज बिल्कुल नहीं आ रही, यानी कि ना के बराबर आवाज आ रहा है। जैसे आप अपने मोबाइल फोन में आपके मोबाइल फोन में कोई भी कॉल करता है तो आपकी रिंगिंग ट्यून नहीं बजती। तो ऐसे में जब भी आप अपने मोबाइल फोन का यूट्यूब चलाते हैं, सॉन्ग चलाते हैं, जो आपके मोबाइल फोन का आवाज बिल्कुल कम आता है, यानी कि ना के बराबर आता है, तो कैसे आप इस प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हैं, कैसे आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। तो दोस्तों मैं आपको बता दूंगा, चाहे आपके पास किसी भी कंपनी का डिवाइस क्यों ना हो, सैमसंग, रियलमी, ओप्पो, वीवो, टेक्नो, इन्फिनिक्स या मोटोरोला, वन प्लस का किसी भी कंपनी का फोन क्यों ना हो, तो यहाँ पर आपको सेटिंग सेम रहने वाली है। तो आज की इस वीडियो में आपको तीन ऐसी सेटिंग बताने वाला हूं, जिन तीन सेटिंग्स को एनेबल करने के बाद मैं गारंटी के साथ 101% लाइव प्रूफ के साथ आज की इस वीडियो में आपको साउंड की इस प्रॉब्लम को सॉल्व करके बताने वाला हूं। तो कैसे आपको इस प्रॉब्लम को सॉल्व करना है, तो आइए इस वीडियो में जानते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फोन की होम स्क्रीन पर आने के बाद सेटिंग्स को ओपन कर देना है। तो जैसे ही आप अपने मोबाइल फोन में सेटिंग्स को ओपन करेंगे तो आपके सामने भी आपके फोन की सेटिंग कुछ इस तरीके से ओपन होकर आ जाएगी। तो दोस्तों यहाँ पर आपको स्क्रॉल करना है तो आपको बहुत सारे फीचर देखने को मिलेंगे, वाईफाई का, मोबाइल नेटवर्क का, ब्लूटूथ का कनेक्शन एंड शेयरिंग, वॉलपेपर एंड स्टाइल का, होम स्क्रीन एंड लॉक स्क्रीन का, डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस के नीचे होगा साउंड एंड वाइब्रेशन। तो आपको साउंड एंड वाइब्रेशन के आइकन पर क्लिक करना है, आ जाएगा। तो यहाँ पर आपको स्क्रॉल करना है। तो जैसे ही आप स्क्रॉल करेंगे तो आपके सामने तीन चार ऑप्शन होंगे, मीडिया का, रिंगिंग ट्यून का, नोटिफिकेशन का, अलार्म्स का। तो दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा, यहाँ पर आपको वॉल्यूम नाम से जितने भी यहाँ पर फीचर मिलेंगे आपको इन सबको हाई वॉल्यूम कर देना है। जैसे कि अलार्म आ गया, अलार्म को भी फुल कर देना है, रिंगिंग ट्यून को भी फुल कर देना है, मीडिया को भी फुल कर देना है। तो जैसे ही आप इन सारों को फुल करेंगे तो ये आ गई सेटिंग नंबर फर्स्ट। अब आपको अपने मोबाइल फोन में दूसरी इंपॉर्टेंट सेटिंग करनी है। तो ध्यान देखना, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन लिखा होगा डू नॉट डिस्टर्ब का। डू नॉट डिस्टर्ब का ऑप्शन आपको ऊपर भी मिलता है। यहाँ पर आपको देखो एक चांद के नाम से आपको एक ऑप्शन मिलेगा, देखिए चांद टाइप का बना, नीचे का लिखा डू नॉट डिस्टर्ब। तो जैसे आप डू नॉट डिस्टर्ब के ऑप्शन को अगर गलती से बाय मिस्टेक आपने ऑन कर दिया होगा, तो जैसे आप देखिए ऑन कर देंगे तो ऊपर आपको चांद का ऑप्शन आ जाएगी। चांद का ऑप्शन आ गया तो आप ऊपर से डायरेक्ट भी बंद कर सकते हैं। देखिए ये चांद का ऑप्शन आ गया, इसको यहाँ से भी हम बंद कर सकते हैं, बाय मिस्टेक आपसे कभी ऑन हो जाता है। तो जैसे ही ऑन हो जाएगा डू नॉट डिस्टर्ब का मतलब ये मुझे कोई ना डिस्टर्ब करे, ना ही आपके मोबाइल फोन में कॉल आएगी, कोई आवाज, कोई भी साउंड, कोई भी म्यूजिक नहीं चलेगा। जैसे आप यूट्यूब को चलाने जाएंगे कोई भी म्यूजिक नहीं बजेगा। तो दोस्तों ये आप बाय मिस्टेक आपकी गलती से आपको ऑन रह गया होता तो इस कारण से भी आपको साउंड की प्रॉब्लम आ सकती है। तो आपको इसको ऑफ कर देना। तो जैसे ऑफ कर देंगे, आ गई दो सेटिंग। अब आपको अपने मोबाइल फोन में लास्ट एंड फाइनल सेटिंग, सबसे इंपॉर्टेंट सेटिंग करनी है। तो ध्यान से देखना, यहाँ पर आपको अपने मोबाइल फोन की होम स्क्रीन पर आना है। तो जैसे ही आप अपने मोबाइल फोन की होम स्क्रीन पर आएंगे तो मोबाइल फोन की होम स्क्रीन पर आने के बाद आपको जो भी ऑन ऑफ वाला बटन है इसको लॉन्ग प्रेस करना है। तो जैसे ही आप इसको लॉन्ग प्रेस करेंगे तो आपके सामने दो ऑप्शन आएंगे, पावर ऑफ का, रिस्टार्ट का। तो दोस्तों मैं आपको बताऊं, मेरे पास एक वन प्लस का फोन है तो यहाँ पर मुझे रिस्टार्ट का आइकन दिख रहा है। तो हो सकता है आपके पास किसी और कंपनी का डिवाइस हो तो आपको रिस्टार्ट की जगह रिबोट का आइकन दिख रहा हो। तो यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा तीसरी सेटिंग आपको यही करनी है, आपको अपने मोबाइल फोन को लास्ट पर एटलीस्ट एक बार रिस्टार्ट या रिबोट मार देना है। तो दोस्तों मैं आपको बताऊंगा रिस्टार्ट या रिबोट मारने से आपके मोबाइल फोन में कोई भी डेटा डिलीट होगा। डेटा आपके मोबाइल फोन में तब डिलीट होता है जब आप अपने मोबाइल फोन में फॉर्मेट लगाते हैं, अदरवाइज रिस्टार्ट या रिबोट मारने से आपके मोबाइल फोन में कोई भी डेटा डिलीट नहीं होगा। तो जैसे ही आप रिस्टार्ट या रिबोट मारेंगे तो रिस्टार्ट या रिबोट मारने के बाद जैसे ही आपका फोन ओपन होकर आ जाएगा, उसके बाद आप अपने मोबाइल फोन में कोई भी यूट्यूब, कोई भी सॉन्ग चलाए तो आपके मोबाइल फोन में 100% आवाज आएगा, साउंड की प्रॉब्लम 101% सॉल्व हो जाएगी। ये थी छोटी सी इन्फॉर्मेशन। वीडियो अच्छी लगी, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। थैंक यू।